तो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपनी यूट्यूब चैनल टिप्स की पुकार में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि आप लोग जो है अपने फ़ोन में दोस्तों यहाँ पर अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो उस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। यानी दोस्तों आप लोग फ़ोन में जो है किसी से बात करते हैं तो आपको आवाज़ नहीं सुनाई देता है, या फिर कॉल आता है तो भी आवाज़ नहीं आती है, मतलब फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि कैसे यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। आज की जो ये वीडियो है दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त है, इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। आप लोग को हर एक स्टेप अच्छे से बताएंगे। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करेंगे। तो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल टिप्स की पुकार में। और रोजाना आपको नई नई वीडियोस देते रहते हैं। तो अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको सबसे पहले करना क्या है, अपने फ़ोन में जो सेटिंग्स है इसे ओपन करना है। ठीक है, जब सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी ऑप्शन आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाएंगी। तो यहीं कहीं पे आपको ढूंढ लेना है साउंड का ऑप्शन या फिर वॉल्यूम का ऑप्शन। ठीक है, वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा तो ठीक है, अगर साउंड का मिलता है, जैसे हर फ़ोन में अलग अलग होता है, तो आपको नहीं मिलता तो ऊपर में सर्च कीजिएगा, यहाँ पर लिख दीजिएगा वॉल्यूम। ठीक है, यहाँ पर जैसा कि हम जो है इस तरीके से यहाँ पर हम लिख देते हैं। ठीक है, लिखेंगे तो हमें बहुत सारी ऑप्शन आएंगी। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन में मिलता है वॉल्यूम का ऑप्शन, हम इसी पे क्लिक करेंगे। और जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारी ऑप्शन आएंगी। अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर जो है ढेर सारी यहाँ पर ऑप्शन मिल रही है। सबसे पहले यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है साइलेंट मोड का। अगर दोस्तों ये ऑन रहेगा तो आपका फ़ोन साइलेंट हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें दोस्तों आपका आवाज़ मतलब कॉल वगैरह आता है तो नहीं सुनाई देगा। ठीक है, दूसरी दोस्तों यहाँ पर जो आपको ये मीडिया का ऑप्शन दिख रहा है, अगर दोस्तों ये आप लोग का कम रहेगा ना तो भी मतलब जो यहाँ पर आपका आवाज़ वगैरह नहीं सुनाई देगा, तो इसे आपको फुल कर देना है। ठीक है, उसके बाद आपको नीचे आना है और ये दोनों ऑप्शन को दोस्तों आपको अलाउ कर देना है। ठीक है, इन दोनों ऑप्शन को, यही दोस्तों बस आपको करना है और कुछ अपने फ़ोन में सेटिंग्स नहीं करना है। एक बार अपने फ़ोन में दोस्तों ये 100% कर लीजिए और फिर हमें कमेंट करके बताइएगा कि हाँ हमारा प्रॉब्लम ठीक हो चुका है। बहुत आसानी से प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय।